Okay, today is the last class of geomorphic process. So we have gone through three more classes regarding the geomorphic process. Before that also, we have gone through the landforms, which is created by different geomorphic processes. So just rewind it. So geomorphic process, first main, we have studied the basics. What is geomorphic process? And what are the different geomorphic process? Is name kya kya aata hai pehle, what is geomorphic? It's a earth ka jo movements hai which create land, different sorts of landform that we are seeing right now, that is actually a geomorphic processes, earth movements. So that has been divided into two, endogenic force and the exogenic force, or endogenic or exogenic force. Endo means within the earth इंटीरियर, अर्थ इंटीरियर से जो फोर्स से जो लैंडफॉर्म बनाने के लिए कोशिश करेगा वही एंडोजेनिक फोर्स है. एंड ऑन द ऑपोजिट साइड वी हैव एक्सोजेनेटिक फोर्स और एक्सोजेनिक फोर्स, ये जो बाहर का लैंडफॉर्म बनाने के लिए जो एंडोजेनिक फोर्स से जो लैंडफॉर्म बना दिया है उसको मॉडिफाई करेगा दिस एक्सोजेनिक फोर्स फ्रॉम विथ द हेल्प ऑफ एटमोसफियर. वो एटमोसफियर से जो मिलता है लाइक वाटर, एयर और ग्लेशियर, जो भी चीज एटमोसफियर से मिलता है, वो केमिकल्स जो भी हो, उसके सहायता से देयर विल बी क्रिएशन ऑफ लैंडफॉर्म्स. दैट काइंड ऑफ लैंडफॉर्म यूजुअली वी विल से इट अ एक्सोजेनेटिक फोर्स. एंड इन एंडोजेनेटिक फोर्स वी हैव डायस्ट्रोफिज्म एंड कैटास्ट्रोफिज्म. डायस्ट्रोफिज्म is the slow movement and catastrophism is a sudden movement. Sudden movements do tarika hai, one is earthquake, another one is volcanoes. Iske bare mein bhi hum log discuss kiya hai. Then comes the diastrophic movements. Diastrophic is the slow movement which will take years to millions of years. Aisa hai 10 years, 15 years to hundreds of years होगा ये लैंडफॉर्म मॉडिफाई करने के लिए. तो व्हाट आर द टाइप ऑफ लैंडफॉर्म फॉर्मिंग? वन इज कॉन्टिनेंट, अनदर वन इज माउंटेन. जो एक को बोलेगा जो कॉन्टिनेंट बनाता है उसे बोलेगा एपिरोजेनेटिक फोर्स, और एपिरोजेनिक फोर्स दैट इज कॉन्टिनेंटल बिल्डिंग. एंड अनदर वन इज माउंटेन बिल्डिंग दैट इज ओरोजेनिक. ओरो मीन्स माउंटेन, सो माउंटेन का शेप जो बनाता है वही orogenic. So diastrophism has been divided into two. Again, this continental movement and the mountain movement has been again divided into two. Continental movement hai upward movement or emergence, and second one downward movement or submergence. Jo continent ka plates hai wo emerge hokar aayega, nahi to submerge hokar wo एस्ट्रोस्फीयर में नीचे जाएगा. सो दैट इज द कॉन्टिनेंटल बिल्डिंग प्रोसेस. एंड ऑन द अदर साइड माउंटेन बिल्डिंग में दो तरीके का है, वन इज टेंशन, अनदर वन इज कंप्रेशन. टेंशन मींस डाइवर्शन, एक दूसरे से डाइवर्ट करके जा रहा है, लाइक डाइवर्जन प्लेन मूवमेंट्स का जैसे. इससे इसके वजह से व्हाट वी आर गेटिंग, वी विल गेट फॉल्टिंग. The result is fault planes or fault landforms. That is based on tension. And on the other side, it is compression. That is convergence. Due to convergence, there will be compressions. That kind of landform usually made by folding. So, ye dono kaise faulting hai? What are the type of faulting? What are the type of folding? Ye sab we have discussed in our previous class. In the sudden movements, earthquake, volcanoes, that also been discussed. And coming to the exogenic force or exogenic force, iska to we have divided that into four groups. One is weathering. Weathering iske baad mass wasting hoga. Mass wasting ke saath erosion, transportation and deposition. So weathering, what is weathering? What are the type of weathering, like what is physical weathering or mechanical weathering? What is chemical weathering? What is biological weathering? ये कल ये भी सीखा है. उसके बाद the mass wasting,
जो लैंडफॉर्म कैसे इसका मूवमेंट हो रहा है विदाउट द हेल्प ऑफ द हेल्प ऑफ दिस वेदरिंग एजेंट के विदाउट द सपोर्ट ऑफ दम हाउ द लैंडफॉर्म इज मूव्ड दैट इज मास वेस्टिंग. इसके बारे में भी वी हैव डिस्कस्ड यस्टरडे. एंड देन कम्स वन ऑफ द इम्पोर्टेंट पार्ट दैट इज एक्सोजेनिक फोर्स नेम विद द हेल्प ऑफ एजेंट्स ऑफ ग्रेडेशन दैट इज the erosional process, the transportational process, and depositional process by agents like glaciers, running water, groundwater, sea waves, wind action. ये पांच erosional ये erosional agents है, transportational agent है, depositional agents है. इनके इनके support से जो landform बनाने के लिए कोशिश करेगा, that is another part of exogenism. So right now today we will go and discuss regarding this last portion, the erosional action, the depositional action, and the transportational action, or the processes created by ice, river, ice, running water, groundwater, sea waves, and wind action. Okay, let's start. So just I said exogenic force. Now coming other than weathering and mass wasting, we have one is erosion, second one is transportation and deposition. For your easiness, wo jo process hai that is repeating in erosional activity by ice or glaciers, wind, running water, ग्राउंड वाटर, ये जो सब चीज है उसमें इरोशनल प्रोसेस में क्या क्या रिपीटेशन आ रहा है वो इसको तो वो रिपीट वो प्रोसेस को सब मिला के एक ग्रुप बना दिया है हम. उसमें से हम बोल देगा ये इस ये जो प्रोसेस बोल रहे हैं वो कौन सी एजेंट में ये एक्शन चल रहा है. दैट इज वॉट आई एम गोइंग टू से टूडे. सो कीप लिसनिंग. सो इरोशनल प्रोसेस, exogenic process is divided into erosional action, transportational action, or depositional action, and it is done by wind, water, ice, sea or sea waves, sea current, tides, ye sab iske sath hoga. When we say about sea, then the underground water or the karst region. So what is this exogenic process? The process on the earth surface that generally reduce landform or reduce relief. Jaise due to endogenic force a landform is coming up. Aisa either a fault mountain hoga nahi to ek faulting hoga, fault plain hoga, fault mountains hoga, aisa kuch to aise upar aayega. This is called emergence. Ek to emerge hoga. Other than this, we have submergence. That is a continental process, but there will be emergence of landform. ये ऊपर आ गया है, तो इसको तो क्या करेगा? The exogenic forces, they generally want to reduce. वो relief को इसको तो reduce करना है. इसको तो नीचे जो उड़ के submerge करके आया है, उसको तो धीरे-धीरे कम करके, flat करके, ये curve को सीधा बनाना है, स्ट्रेट बनाना है. दैट इज द मेन पर्पस ऑफ एक्सोजेनिक फोर्स. व्हाट एवर द प्रोसेस, इट इज ऑलवेज रिलेटिंग टू एटमॉस्फेयर. एटमॉस्फेयर से जो एनर्जी मिलता है वो एनर्जी, सो प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी दैट इज सन. सन से जो एनर्जी मिलेगा वो एनर्जी दैट विल बी कन्वर्टेड. अभी इफ वी से विंड, विंड एनर्जी कैसे होगा? टेम्परेचर ज्यादा एक जगह पर ज्यादा होगा सोलर रेडिएशन से, दूसरे जगह पर टेम्परेचर कम होगा. तो जहां कम है उधर प्रेशर ज्यादा होगा. सोलर एनर्जी इस जगह पर ज्यादा है तो टेम्परेचर हाई है, दूसरे जगह पर बहुत दूर है तो क्या होगा? टेम्परेचर लो होगा. दैट वी विल डिस्कस डिटेल इन क्लाइमेटोलॉजी में, वो तो ज्यादा डिटेल से बोल देगा. तो लो प्रेशर है, तो लो प्रेशर मींस सॉरी लो टेम्परेचर मींस हाई प्रेशर हियर,
लो प्रेशर हियर, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर में एयर मूव होगा, सो दैट इज विंड एक्चुअली. सो ऐसा जैसे तो विंड मूवमेंट हो गया, दूसरा टेम्परेचर ज्यादा होने से नीचे का पानी ऊपर जाएगा, वो उधर से बारिश आए जाएगा लाइक कन्वेक्शनल कन्वेक्शनल करंट से, और कन्वेक्शनल रेनफॉल हो जाएगा, सो दैट इज रेनफॉल. तो रेनफॉल से रनिंग वाटर रिवर्स ये सब इज रिलेटिंग टू एटमोसफियर. सो पहला सोर्स ऑफ एनर्जी इज सन है, सन से एटमोसफियर रिलेटेड है, जो भी एक्सोजेनिक फोर्सेस है प्रोसेस है दैट इज डायरेक्टली रिलेटिंग टू एटमोसफियर, एटमोसफियर से जो भी हो इसका इट इज रिलेटेड टू एटमोसफियर, वेदर इट इज विंड वाटर आइस ग्लेशियर जो भी हो इट इज रिलेटिंग टू एटमोसफियर से. सो विथ द हेल्प ऑफ दिस एटमोस्फियरिक फैक्टर्स द नेचर विल ट्राई टू रिड्यूस द रिलीफ दैट प्रोसेस वी विल से इट एज एक्सोजेनिक फोर्सेस. And one of the important process in exogenicism was erosional process. So what is erosional process? Erosional process that remove and redistribute rocks and soil that tends to control the fine scale features of the earth surface. So iska main process hai, remove karega and redistribute karega. Kisko? Rock and soil particles too. So to control the features, relief features को air surface का जो relief features को control करने के लिए जो process है which will remove and redistribute rock and soil. Soil को क्या करेगा, वो तो erosion से वो उसमें से निकाल देगा जो particle, वो hard rock से materials remove करेगा and it will be redistributed to somewhere else. That is the main purpose of erosion. So erosion that removes and redistributes rocks and soil and tends to control the fine scale features of the earth's feature. So main erosional activities includes solution or porosion, abrasion or corrosion, then attrition, then hydraulic action, then deflation, then plaking, then polishing. ये जो चीज इतना सा erosional activities है. So first one, solution. Let's see what is solution. Solution or corrosion involves the dissolution of soluble materials through the process of decomposition and disintegration of carbonate rock aisa hai. So involves the dissolution of soluble materials. What is dissolution? Jo material hai that is dissolved in water. Water mein jo cheezes hai that has the ability to dissolve, usko to dissolve karke ye लेके जाएगा. सो दैट प्रोसेस वी विल से इट अ सॉल्यूशन, सो सोल्यूबल व्हिच इज सोल्यूबल है. एंड अनदर टर्म इज कोरोशन. देयर इज टू टर्म्स, कोरोशन एंड पोरेशन. ये तो आपस में चेंज नहीं होनी चाहिए. कोरोशन मींस सॉल्यूशन, पोरेशन मींस अब्रेशन. अब्रेशन आई विल एक्सप्लेन. तो दिस प्रोसेस ऐसा है, पानी है, फॉर दैट वाटर इज रिक्वायर्ड. सोल्यूशन करने के लिए वाटर इज रिक्वायर्ड, तो इसमें डायल्यूट होगा. डायल्यूट करने के लिए पानी चाहिए. सो व्हाट विल बी द एजेंट्स? वन एजेंट इज रनिंग वाटर, अनदर वन इज ग्राउंड वाटर, एंड द थर्ड वन इज सी वेव्स. तो तीनों में पानी है. व्हाट आर द अदर्स? वन इज विंड होगा, दूसरा फिर है ग्लेशियस. तो ग्लेशियस और ग्लेशियस तो हार्ड है, वाटर तो ऐसा मूविंग आइस है, तो इसमें तो ऐसा नहीं हो जाएगा. दूसरा है विंड है, उसमें तो पानी नहीं है. तो बाकी तीनों में इफ यू लुक सॉल्यूशन हैपेंस इज रनिंग वाटर, ग्राउंड वाटर एंड सी वेव्स. तो अभी एओलियन प्रोसेस व्हेन यू आर सॉरी फ्लूवियल एक्शन व्हेन यू आर राइटिंग यू वांट टू ऐड इरोशनल प्रोसेस में सोल्यूशन और पोरोशन ऐड करना है. एंड इन ग्राउंड वाटर और कास्ट प्रोसेस में कास्ट जो बनाता है उसमें दैट इज ग्राउंड वाटर. ग्राउंड वाटर के बारे में जो बोलता है
then also you want to add solution, then seawater mein. Seawater mein bhi ye soluble hoga. To kaun si wala cheez soluble hoga? Mostly it is carbonates, limestone. Jo limestone area hai, usi limestone area mein if you look, wo past region mein kya hai? Wo पत्थर होगा लाइमस्टोन से बनाया, तो इसमें कार्बोनेट कंटेंट ज्यादा है. कार्बोनेट व्हेन रिएक्टिंग विद वाटर कंपोनेंट्स और वाटर का जो केमिकल्स एटमॉस्फेयर लेके आ रहे हैं उसके साथ कंबाइन होने से दैट विल स्टार्ट डाइल्यूटिंग, उसके साथ सोल्यूबल होके जाएगा, दैट इज सोल्यूशन. देन द सेकेंड वन इज अब्रेशन और पोरेशन. तो वॉट इज अब्रेशन? Involves the removal of loosened material and unstable material from rocks with the help of erosional tools. This is very important. With the help of erosional tools, जो erode करके आ रहा है अभी, पहले पानी अपना mechanical force से जो कुछ पत्थर को तोड़ देगा अपना mechanical with the energy of water, नहीं ये तो energy of wind से, नहीं ये तो एनर्जी ऑफ ग्लेशियल से, जो पत्थर रॉक पार्टिकल्स है, नहीं ये तो मिट्टी है, उसको तो उधर से निकाल के आएगा. वो चीज को यूज करके, वो पत्थर को यूज करके, नहीं ये तो वो सैंड को, वो सोइल को यूज करके, वो दूसरे जो भी उसका चैनल के साइड में आता है ना, वो पत्थर को ये इरोड कर देगा. सो दैट काइंड ऑफ प्रोसेस वी विल से इट एज अब्रेशन और पोरेशन. So involves removal of loosened and unstable materials with the help of erosional tools. ये याद रखना है, with the help of erosional tools. तो इसमें क्या क्या होगा? Boulders होगा, तो बड़ा वाला boulders होगा, बड़ा पत्थर. Then cobbles, उसके छोटा. Then pebbles, छोटा फिर छोटा. Then gravel, बहुत छोटा. And sands, ये भी जो भी चीज है. So that kind of चीज material that the river or whatever the weathering agents hai, sorry, whatever the gradational agents hai, wo log wo material iske sahayata se erode karega, that is called abrasion. So from the name itself you can understand that every agents like running water ho, ground water ho, glacial ho, wind ho, nahi to sea waves or sea currents, jo bhi ho, all these follow the same, all these follow abrasion process. Abrasion process ये सब agents करेगा. Running water है, ground water है, glacial है, जो भी हो. When you are writing about the erosional process of running water, ground water, glacial, wind, sea, ये सब के बारे में जब आप लिखता है ऐसे में erosional के बारे में, then you want to write abrasion and poration. Don't, but in solution you want to write only those with related to water. Jo pani hai, flowing pani hai, usme hi solution or corrosion hoga. Lekin abrasion aisa nahi hai. Jo bhi agents hai, sab aisa wala erosion, abrasional erosion zarur karega. Ye yaad rakhna hai. The erosional capacity depends upon the nature, size and angularity of the tool. तो बड़ा है तो बहुत ज्यादा erode करेगा, वो size based on the size. अभी nature होने से तो hard rock होने से फिर वो भी erode करेगा, लेकिन soft rock होने से वो खुद से erode होकर जाएगा, तो उसका erosional power कम होगा जो soft rock का, लेकिन hard rock का उल्टा है. So it depends upon its nature. Then the angularity. If the rock edge is sharp, ऐसा sharp है तो it can erode more. But if it is curved, तो इसका तो erosion वो तो erode करेगा, लेकिन उसका तो उतना ज्यादा erode करने का ये नहीं है, ability नहीं है उसके हाथ में. So that depends upon the nature, size and angularity of the tool. And they are usually called it as drilling tools. वो drilling tools बोलेगा, it's जो abrasion से abrasion के लिए जो टूल्स यूज करेगा लाइक boulders, cobbles, इन सब चीज को वी विल यूजुअली से इट एज ड्रिलिंग टूल्स. प्लीज रिमेम्बर दिस वर्ड, ड्रिलिंग टूल्स. ये भी पूछ सकता है, अभी चार ऑप्शन देगा, उसमें से पूछेगा विच ऑफ विच अमंग दिस इज ड्रिलिंग
टूल, तो ड्रिलिंग टूल पूछने से यू कैन ऐड बोल्डर होगा, कोबल्स होगा, पर्बल्स होगा, ग्रेवल्स होगा, जो भी चीज, जो भी मेटीरियल दैट इज कैरिड ओवर बाय एनी ऑफ दिस एजेंट फॉर द पर्पस ऑफ इरोशन इज कॉल्ड ड्रिलिंग टूल्स। तो इसमें दो तरीके का प्रोसेस होता है इरोशन में, वन इज वर्टिकल इरोशन, अनदर वन इज हॉरिजॉन्टल इरोशन। तो ये एब्रेशन हो गया, कोरोशन हो गया और सॉल्यूशन, ये जो इरोशन होता है ना वो इसमें यूजुअली दो तरीके का इरोशन होता है, वन इज वैली डीपनिंग, यूथफुल स्टेज में ऐसा है, पहले वैली डीपन करेगा, दूसरा बाद में इन द मेच्योर स्टेज वैली वाइडन करेगा, यूथफुल स्टेज एंड मेच्योर। वन इज कॉल्ड वैली डीपनिंग, दैट इज पॉट होल ड्रिलिंग, यहाँ आपको आएगा ड्रिलिंग। तो फ्रॉम द वर्ड इटसेल्फ वी कैन अंडरस्टैंड दैट ड्रिलिंग टूल्स यूजुअली कम्स इन यूथफुल स्टेज में, ये ज्यादा यूज करेगा। अब्रेशन इज मोस्ट एक्टिव ड्यूरिंग यूथफुल स्टेज, ये याद रखने के लिए हम ये तो इधर ऐड किया है। पॉट होल ड्रिलिंग मीन्स ड्रिल कर रहे हैं कहाँ, किसको, ये वो पत्थर हार्ड रॉक को ड्रिल कर रहे हैं विथ द हेल्प ऑफ ड्रिलिंग टूल। सो यूजली दैट्स हैपेंस इन यूथफुल स्टेज। वैली वाइडनिंग हो जाएगा मेच्योर स्टेज में, मेच्योर स्टेज में भी यू कैन सी पॉट होल्स बट कंपैरेटिवली लेसर इन नंबर, बिकॉज वो मेटीरियल है, इरोडिंग मेटीरियल है और ड्रिलिंग टूल्स वो लेके आएगा, वो थोड़ा कम होगा एंड द वेलोसिटी ऑल्सो इज लेस। सो अब्रेशन और कोरेशन प्रोसेस इज कंपैरेटिवली लेस इन मेच्योर स्टेज दैन इन यूथफुल स्टेज। एंड आफ्टर अब्रेशन द अनदर प्रोसेस इज अट्रीशन। सो वॉट इज अट्रीशन? अट्रीशन इज द मैकेनिकल टीयर एंड वियर ऑफ द इरोशनल टूल्स इन themselves। तो ये पत्थर लेके आ रहे हैं, तो ये भी दूसरा पत्थर लेके आ रहा है, तो साइड में जो भी हार्ड रॉक हो इसको तो ये इरोड करेगा, ये दोनों ये हार्ड रॉक है, ये भी हार्ड रॉक है, नहीं ये तो सॉफ्ट रॉक, जो भी हो सॉफ्ट रॉक है, इसको तो ये पत्थर इरोड करेगा, दैट इज अब्रेशन। बट एट द सेम टाइम ये जो पत्थर है, ये दो पत्थर है, ये अपना से कोलाइड होगा बीच में, जब आता है तो अपना से ये कोलाइड कर होगा, तो उसी टाइप का तो क्या होगा, इसका ये पोर्शन जाएगा, इसका ये पोर्शन धीरे धीरे जाएगा, इरोड होकर अपना से जाएगा। दैट काइंड ऑफ प्रोसेस वी विल यूजुअली से इट अस अट्रीशन। सो मैकेनिकल टीयर एंड वियर ऑफ वॉट, इरोशनल टूल्स इटसेल्फ, और अपना से जो इरोड करेगा वो टूल्स अपना से कोलाइड होकर जो इरोड करेगा उसे वी विल से इट अस अट्रीशन। तो अट्रीशन में क्या क्या है, अभी हम बोल दिया एक बड़ा पत्थर को, वी विल से इट अस रॉक मास। यस, बीच बीच में साउंड गायब हो रहा है, बीच बीच में, ओहो नहीं, यहाँ तो नेटवर्क ठीक ही है, वो दूसरा आपको भी है क्या, सबको है क्या? क्या करेगा, कंटिन्यू करेगा क्या? जी सर। तो दैट इज कॉल्ड अट्रीशन। तो अट्रीशन में होगा, फर्स्ट होगा एक बड़ा पत्थर होगा, दैट इज अभी रॉक मास बोलेगा, नहीं ये तो रॉक का ब्लॉक बोलेगा, उसके बाद आएगा जो उसके छोटा साइज, दैट इज बोल्डर, जो बोल्डर आएगा दिस वन। तो ये रॉक मास को अपना से छोटा करके वो बोल्डर बन जाएगा, बोल्डर जब कोलाइड करके छोटा होने से वी विल सी इट अस कोबल्स, सॉरी इतना ये नहीं है, ये थोड़ा छोटा होने से वी विल सी इट अस कोबल्स। देन कोबल्स अगेन छोटा करेगा अपना से बीच में अट्रीशन होकर, मैक्सिमम टीयर एंड बियर होकर, दैट विल बी कन्वर्ट टू पर्बल्स। देन इसका तो ग्रावल्स बन जाएगा, सैंड बन जाएगा, ऐसा फाइन ग्रेन क्ले भी बन जाएगा। तो जैसे साइज छोटा होकर फाइनली दैट विल कम अस क्ले, क्ले डिपोजिट करके सबसे छोटा, सबसे फाइन पार्टिकल्स है क्ले ना, तो क्ले जैसा बन जाएगा। तो उतना बड़ा रॉक मास ऐसे अट्रीशन के वजह से अपना से कोलाइड होकर, दैट इज अ कन्वेंशनल स्टेज,
फर्स्ट एक बड़ा रॉक मास, देन कम्स टू बोल्डर्स, देन कम्स टू कोबल्स, देन पेबल्स, देन कम्स टू कोर्स एंड फाइन सैंड पार्टिकल्स, बनकर उसका फाइनल स्टेज खत्म करके ये नीचे डिपोजिट होगा. इफ यू लुक एट द एंड ऑफ द रिलीज, एंड ऑफ द रिलीज में क्या होगा, डेल्टा होगा, नहीं तो बीचेस होगा, जो भी हो, इफ यू लुक, नहीं तो प्लेन होगा, उधर क्या है, ज्यादा मिट्टी और क्ले कंटेंट ज्यादा होगा उसी जगह पे. सो अपना से ये कोलाइड होकर अट्रिशन करके इरोड करके आकर तो वो बड़ा पत्थर व्हेन इन इट्स कम्स टू द ओल्ड स्टेज और इट्स फाइनल स्टेज, इट विल अपना से खुद से क्या होगा, फाइन सैंड और क्ले बनकर उधर रेस्ट करेगा. दैट इज इज फाइनल स्टेज. तो व्हाट आर द एजेंट्स बिहाइंड, वन इज रनिंग वाटर अट्रिशन करने के लिए, देन ग्राउंड वाटर, देन विंड एक्शन, देन सी वेव्स, ऑल दिस हैव अट्रिशन प्रोसेस. बट इफ यू लुक, वो ग्लेशियल नहीं है, ग्लेशियल तो हार्ड वो आइस मास है, बड़ा आइस मास है. तो आइस मास अपना से मूव करने से इसका टूल कभी भी आपस में कोलाइड नहीं होगा. जो टूल साइड में है वो अब्रेशन करेगा, लेकिन ये आपस में कभी भी कोलाइड ज्यादा करेगा उतना सा नहीं करेगा. सो देयर इज अट्रिशन ग्लेशियल लैंडफॉर्म्स में नहीं है, वो होगा अब उसमें अब्रेशन होगा मैक्सिमम, वो साइड का तो इरोड करके जाएगा, लेकिन कभी भी आपस में ये इरोड नहीं करेगा अपना टूल, इरोशनल टूल्स. सो दैट इज एब्सेंट इन ग्लेशियल. रिमेनिंग सब में रनिंग वाटर में है, ग्राउंड वाटर में है, विंड में है एंड सी वेव्स में इसका प्रोसेस है. देन कम्स अनदर वन, दैट इज हाइड्रोलिक एक्शन. हाइड्रोलिक एक्शन ब्रेक डाउन ऑफ द रॉक ऑफ द वैली साइड्स ड्यू टू इट्स मैकेनिकल फोर्स, ड्यू टू वाटर विथ इट्स मैकेनिकल फोर्स. अपना से, अपना फोर्स से जो रॉक को ब्रेक डाउन करेगा, एस्पेशली इन द फर्स्ट स्टेज, जो पहले स्टेज में आफ्टर वेदरिंग एंड मास वेस्टिंग, ये जो मैक्सिमम करेगा दिस मैकेनिकल एक्शन, हाइड्रोलिक एक्शन. क्योंकि उसके पास पहले इन द इनिशियल स्टेज देयर इज नो टूल, कुछ टूल अपने से नहीं है, तो अपना मैकेनिकल फोर्स से वो खुद, वो वाटर अपना मैकेनिकल फोर्स से और अपना फिजिकल पावर से इट विल ब्रेक डाउन द रॉक्स, इट विल ब्रेक डाउन द रॉक्स. दैट काइंड ऑफ प्रोसेस इज कॉल्ड हाइड्रोलिक एक्शन. तो इसमें भी हाइड्रो मीन्स वाटर, तो इसमें भी एजेंट्स का कौन कौन आएगा, रनिंग वाटर आएगा, ग्राउंड वाटर आएगा एंड सी वेव्स आएगा, क्योंकि देयर इज एक्शन ऑफ वाटर. वाटर अपना फोर्स से, वो ग्लेशियल भी एक हार्ड आइस क्यूब्स है, तो उसमें से वाटर का, वो वाटर ही है लेकिन हाइड्रोलिक, अपना वाटर प्योर वाटर नहीं है, वो हार्ड आइस है, आइस क्रिस्टल, आइस मास है, तो वो नहीं आएगा हाइड्रो, लेकिन जिसमें पानी आएगा तो सरफस वाटर, ग्राउंड वाटर, सी वेव्स, ये तीनों जगह पे और तीनों एजेंट्स ने हाइड्रोलिक एक्शन से रॉक को तोड़ देगा, इरोशन कर देगा. तो पहले हो गया सॉल्यूशन और पोरोशन, देन अब्रेशन और पोरेशन, देन अट्रिशन, देन हाइड्रोलिक एक्शन. अगेन कम अनदर प्रोसेस, दैट इज डिफ्लेशन. डिफ्लेशन द प्रोसेस ऑफ रिमूविंग, लिफ्टिंग एंड ब्लोइंग अवे. ये नाम याद रखना है, ब्लोइंग अवे ऑफ ड्राई एंड लूज पार्टिकल्स ऑफ सैंड एंड डस्ट. तो ये क्या कौन करेगा, विंड करेगा, बिकॉज ब्लो, ब्लो मीन्स ब्लोइंग मीन्स एयर इज ब्लोइंग, एयर ब्लो करने के लिए देयर विल बी विंड, विंड चाहिए. तो विंड एक्शन इज डिफ्लेशन. इसमें पानी का कोई भी यूज नहीं है. So there will not be any running water, there will not be groundwater, there will not be sea waves or glaciers. So deflation is the identical erosional process done by wind. Ye yaad rakhna hai. So deflation process is by wind. So wo kya karega? It will remove, it will lift it, it will blow away. Kaun si tarike ka? Dry and loose. Dry means उसका डेंसिटी कम होगा ड्राई होने से. अभी वेट है तो डेंसिटी ज्यादा होगा,
ब्लो नहीं होगा सैंड्स. व्हेन सैंड्स बिकम ड्राई वो मोस्टली हैपेंस इन एरिड सेमी एरिड एंड कोस्टल रीजन में जहां सी वेव्स नहीं आता है उसी जगह पे ये विंड एक्शन ज्यादा होगा. तो ऐसा वाला इरोशनल प्रोसेस वी यूजुअली सी इट एज डिफ्लेशन. लास्ट टाइम व्हेन वी स्टडीड अबाउट द एओलियन लैंडफॉर्म वी हैव स्टडीड अबाउट डिफ्लेशन बेसिंस. वो उसी टाइम बोल दिया था ऐसा बेसिंस एक मिट्टी को उड़ा के दूसरे जगह पे डिपॉजिट करेगा तो जहां पे मिट्टी को उड़ाएगा उसी जगह ऐसा बेसिन जैसा बन जाएगा. ऐसा बेसिन जैसा बन जाएगा बर्तन एक वेसल जैसा बन जाएगा. सो दैट इज डिफ्लेशन एंड द बेसिन फॉर्मड इज डिफ्लेशन बेसिंस. एंड अनदर प्रोसेस इज कॉल्ड प्लकिंग. Plucking the large particles of well-joined rock are detached by moving ice. इसमें ही आंसर है moving ice. तो larger particles of well-joined rocks है ना वो बड़ा पत्थर कहाँ होगा वो moving ice के channel में दोनों तरीके side में नहीं है तो वो उसका basin में जो बड़ा पत्थर है उसको निकाल देगा. कौन निकाल देगा वो मूविंग आइसी दैट इज ग्लेशियर. ग्लेशियर ने ये लेके जाएगा वो इरोड कर क्योंकि ग्लेशियर उतना एक बड़ा मास है तो वो ऐसा बड़ा आइस का मास है ना तो यहाँ एक पत्थर है तो क्या कर रहा है वो तो इसलिए इसको तो निकाल के जाएगा लेके जाएगा. वो अभी इसका ग्राउंड रूट भी है फिर भी फायदा नहीं है ये तो उड़ा के जरूर जाएगा आगे जाने से वो स्लोप एरिया है तो और ज्यादा फोर्सफुली इट विल टेक इट. So that kind of process we will say it as plucking or glacier action. And finally another type of erosional action is polishing. So kya hai polishing is the smoothing of edges of rocks. So ye leke jayega to kya hoga iska edge bhi smoothen karega wo zyada apna se karega roll hokar jayega to ground mein roll hokar jayega to friction zyada hoga wo friction zyada hone se इसका एडजस्ट स्मूथ बन जाएगा. एंड दिस विल हैपन इन हाइड्रोलिक एक्शन और रनिंग वाटर भी ऐसा वाला सरफेस को बना देगा लेकिन मैक्सिमम पॉलिशिंग इज हैपन और डन बाय द ग्लेशियर इटसेल्फ. सो दीज आर द मेजर इरोशनल एक्टिविटीज डन बाय कंबाइंड एक्शन बाय दिस रनिंग वाटर ग्राउंड वाटर विंड सी वेव्स सी करंट्स टाइड्स एंड द ग्लेशियर्स. तो ये इतना सा नाम याद रखना है और जो हम हाईलाइट किया है वो तो देखना है कौन कौन चीज इसमें है. व्हेन यू आर राइटिंग अ एसे ऑन द जियोमॉर्फोलॉजिकल प्रोसेस बाय रनिंग वाटर और एक्सोजेनिक फोर्सेस प्रोसेस बाय रनिंग वाटर बोलने से यू कैन ऐड. अभी रनिंग वाटर में क्या क्या है सोल्यूशन में रनिंग वाटर आएगा अब्रेशन और कोरोशन में रनिंग वाटर है देन एट्रिशन में रनिंग वाटर है हाइड्रोलिक एक्शन में भी रनिंग वाटर. सो व्हाट आर द प्रोसेस by running water hydrolytic action attrition abrasion and solution and next if you take the groundwater mein kya kya process hai isme dekho solution hai abrasion aur corrosion mein bhi groundwater hai yeah attrition mein bhi hai and idhar hydrolytic action mein bhi groundwater aa jayega. to groundwater mein bhi what are the process erosional process done by groundwater you can write all these four. and next one if you take wind or if it is glacier or sorry it is sea waves bolne se sea waves bhi corrosion karega abrasion karega attrition karega and hydraulic action bhi sea waves karega. so ye teeno groundwater running water and sea waves ye teeno same process hi almost every process solution attrition abrasion and hydraulic action ek khud se karega. then comes to glacial बोलने से सोल्यूशन नहीं है इसका होगा अब्रेशन होगा देन ज्यादा होगा प्लकिंग होगा देन होगा पॉलिशिंग होगा. ये तीन प्लकिंग पॉलिशिंग एंड अब्रेशन और कोरोशन प्रोसेस इज डन बाय ग्लेशियल. देन कम्स द एक्शन विंड एक्शन. देखो इसमें सोल्यूशन नहीं है लेकिन अब्रेशन में है तो विंड डस अब्रेशन wind does attrition
hydraulic action hai, then wind does deflection. So these are the major erosional process done by wind. ऐसा सोचना है, उल्टा भी सोचे, लेकिन ये इतना पढ़ने से आपको इसलिए अंडरस्टैंड, तो इसलिए तो हम उल्टा दिया है ना, ये तो ऐसा देना था erosional action by running water, ग्राउंड वाटर. अब अभी ऐसा बोलने से कन्फ्यूज हो जाएगा. तो ऑलमोस्ट ये तो बहुत कम है, 4-1 सॉल्यूशन, अब्रेशन, अट्रिशन, 3-4-5-6-7. तो ये 7 पढ़ने से आपको पता चलेगा कि कौन कहां पर एक्ट करेगा. नाउ द नेक्स्ट प्रोसेस इज कॉल्ड ट्रांसपोर्टेशनल प्रोसेस. Transportational process. So transportational process is the movement of material across the earth surface. Even when we say about the transportation and communication, this may be transport karega. So goods and services, when we transport, when we take move from one place to another. So earth surface mein ek cheez ko udake dusre jagah pe leke jane se, we will usually say it as transportation. Like the same in geomorphological process, when we move the earth material ko, natural earth material ko ek jagah se dusre jagah ko par le jane ke liye jane se, we will usually say it as transportational process. So movement of material, yahan earth material across the surface, that is the transportational process. So what are the major transportational processes? One is solution, suspension, saltation and traction. Let's see isme kaun si aayega. So solution, soluble materials are dissolved in water and become invisible. Jaise pehle bhi bol diya hai, solution aur corrosion ke bare mein, deposition ye erosion ke time mein bhi bolya, same tarike se जो सोल्यूबल मटेरियल को आफ्टर इरोशन, वो जो सोल्यूबल मटेरियल को इरोड करेगा, वो मटेरियल को ये सोल्यूबल ही करा के अपना से लेके दूसरे जगह पर ले जाएगा. सो दैट प्रोसेस वी विल से इट अस सोल्यूशन. सोल्यूबल मटेरियल्स आर डिसोल्व्ड इन वाटर एंड बिकम इनविजिबल. दिस मटेरियल आर देन ट्रांसपोर्ट. वो इरोशन के टाइम में जो सोल्यूबल है उसको तो डिसोल्व करके लेके ले जाएगा, उसे वो ले जाने के लिए वो ट्रांसपोर्ट करने से वी विल से इट अस सोल्यूशन प्रोसेस इन ट्रांसपोर्टेशन. सेम है, ऑलमोस्ट सेम इन द इरोशनल प्रोसेस. इरोशनल प्रोसेस में इरोज करने के लिए सोल्यूबल करेगा, यहाँ ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए वो डिसोल्व मटेरियल को लेके जाएगा. तो एक कहाँ पर होगा? मोस्टली रनिंग वाटर में होगा, ग्राउंड वाटर में होगा, विन में नहीं है. ओके, तो गलती से लिखा होगा, विन में सोल्यूबल सॉल्यूशन नहीं है. तो मेनली इट हैपेंस इन रनिंग वाटर, ग्राउंड वाटर. विंड एक्शन इसमें नहीं है. ये तो हम निकाल के देगा जल्द जाता है ना. देन कम्स द सस्पेंशन. सस्पेंशन मीन्स अभी फ्लोटिंग, अभी पानी जा रहा है उसके ऊपर कुछ फ्लोट करके, फ्लोट होने से वी विल से इट इज सस्पेंडेड. इट इज जस्ट फ्लोटिंग ओवर. अभी विंड जाने से उसका अभी कुछ ये सोइल को नहीं तो सैंड को लेके जा रहा है, वो क्या होगा? सस्पेंड करके, फ्लोट करके लेके जाने से वी विल से इट अ सस्पेंशन. सो व्हाट इज सस्पेंशन? इट इज द small and medium materials are suspended in water by buoyancy and also by wind action. Wind action mein bhi wind ka apna force se pressure se it has the ability to suspend material. Jo light weight hai wo like sands, soils, ye sab cheez hai na, wo fine grains ka, usko to uda ke jayega. Aise wala process ko transportation process we will say it as suspension. So it's mainly done by running water, ground water, wind, and also sea waves. Up to some extent sea waves also do suspension. So that is floating or suspending. Another one is saltation process. So saltation process of load along with
load along with movement. Force materials are moved by, ये याद रखना है, leaping and jumping through the path. अभी देखो पानी ऐसा जा रहा है, नहीं तो विंड ऐसा जा रहा है, तो यहाँ एक पत्थर है, तो ये थोड़ा वेट होगा इसका, तो थोड़ा ये सस्पेंड ये उड़ा के ले जाएगा, तो इसका वेट ज्यादा है तो ये क्या करेगा, बीच में इसको तो नीचे रख देगा, बाद में इधर से उड़ा के दूसरे जगह पर ये रख देगा, सही, फिर यहाँ से उड़ा के दूसरे जगह पर रख देगा, ऐसे उड़ा के रख दिया, फिर उड़ा के रख दिया, फिर उड़ा के रख दिया, तो लीपिंग एंड जंपिंग थ्रू द पाथ, ये मटेरियल ऐसे ही जाएगा. दैट काइंड ऑफ प्रोसेस वी विल से इट अस साल्टेशन. ट्रांसपोर्टेशन ऑफ लोड अलोंग विद मूवमेंट, मूवमेंट के साथ ये तो लेके जाएगा, पानी और विंड तो ऐसा जा रहा है, एक लॉन्जिट्यूडल इसका मूवमेंट ऐसा जा रहा है, तो यहाँ से एक पत्थर को उसका वेट ना ऐसा सस्पेंड करके नहीं ले पाएगा, लेकिन फिर भी बिकॉज ऑफ द फोर्स इट कैन बी मूव, वो तो थोड़ा मूव कर सकता है, तो इसको तो उड़ाकर दूसरे जगह पर रख देगा. जैसे हम लोग ना थोड़ा भारी चीज को कैसे लेगा, उड़ाकर थोड़ा दूर जाएगा, उसके बाद थोड़ा नीचे रख देगा, उधर से फिर उड़ाकर फिर थोड़ा और जाएगा, उधर रख देगा, ऐसे लेके जाएगा ना. ऐसे प्रोसेस इफ इट इज डन बाय वाटर और बाय विंड एक्शन और बाय एयर वी विल से इट अस साल्टेशन. एंड द फाइनल मूवमेंट इज द ट्रैक्शन. वो तो बहुत बड़ा लोड को कैसे लेके जाएगा, रोल करके जाएगा, नहीं है तो स्लाइड करके जाएगा. अभी एक बड़ा ये है स्टोन है, नहीं तो बड़ा एक चीज है, तो एक ह्यूमन अपना पावर से इसको तो ले जाना बहुत मुश्किल है, तो क्या करेगा, ये धीरे रोल करके यहाँ एक ऐसा रोल करके लेके जा सकता है, नहीं ये तो स्लाइड करके ऐसा मूव करके ले सकता है. लाइक द सेम, ये जो रनिंग वाटर है, विंड है, ग्लेशियल है, जो भी हो वो ऐसे लेके जाएगा. That kind of movement, the heavy and bigger materials which moves as bed load, which moves as bed load, ये याद रखना है, bed load है, so that is the channel का जो bottom portion है, that is called bed. वो river है, river का वो bottom area है, सबसे bottom area है, नहीं तो wind जहाँ से ले रहा है उसका तो bottom region है, नहीं तो glacial का जो नीचे सबसे bottom area है, that is called bed. बेड लोड को लेके जाएगा क्लोज टू द चैनल फ्लोर थ्रू द प्रोसेस ऑफ, ये याद रखना है, रोलिंग एंड स्लाइडिंग. ऐसा लेके जाने से वी विल यूजुअली से इट अस ट्रैक्शन. तो रनिंग वाटर ऐसा करने से वी विल से इट अस ट्रैक्शन, एंड इफ इट इज डन बाय विंड वी विल से इट अस सरफेस क्रीप. तो मास वेस्टिंग के टाइम में भी हम वी हैव स्टडीड अबाउट क्रीप मूवमेंट. क्रीप मूवमेंट ऐसा है, वो स्लाइडिंग मूवमेंट है बट वेरी स्लो मूवमेंट है, वेरी स्लो मूवमेंट इज कॉल्ड क्रीपिंग. जैसे विंड एक चीज को ऐसे ट्रैक करके, नहीं तो रोल करके, नहीं तो स्लाइड करके ले जाने से वी विल यूजुअली कॉल दिस एज सरफेस क्रीपिंग. ये याद रखना है. सो दीज आर द मेजर ट्रांसपोर्टेशन प्रोसेस. वन इज सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन में मोस्टली वाटर आर द वाटर का जो चीज है, रनिंग वाटर, ग्राउंड वाटर, सी वाटर भी है, बट देर इज लिमिट फॉर सी वाटर इन ऑल दिस, वो मूव करने के लिए. देन सस्पेंशन, दैट इज फ्लोटिंग, रनिंग वाटर, ग्राउंड वाटर, विंड ऑल्सो छोटे छोटे चीज को सस्पेंड करके लेके जाएगा, तो विंड एक्शन है. देन द साल्टेशन प्रोसेस, लीपिंग एंड जंपिंग, ये याद रखो, लीपिंग एंड जंपिंग, एंड फाइनली द ट्रैक्शन, दैट इज रोलिंग एंड स्लाइडिंग. सो दीज आर द ट्रांसपोर्टेशनल प्रोसेस डन बाय द एजेंट्स ऑफ ग्रेडेशन. देन फाइनली द डिपोजिशनल प्रोसेस. सो डिपोजिशन इज अ जियोलॉजिकल प्रोसेस where soil, rocks, sand and other sediments become added to an existing landscape. So deposition aisa hai,
यहाँ एक लैंडस्केप है, ये नीचे एक लैंडस्केप है, तो यहाँ क्या करेगा वो ऊपर का रॉक है ना, ये तो सैंड पीस है, सैंड है जो ऊपर से जो भी सेडिमेंट्स है वो उड़ा के इधर से लेके यहाँ डाल देगा। ये उड़ने का प्रोसेस है इरोशन, ये मूव करने का प्रोसेस है ट्रांसपोर्टेशन, एंड फाइनली वो इधर देखने का प्रोसेस है डिपोजिशन। तो डिपोजिशन इज द जियोलॉजिकल और ज्योग्राफिकल प्रोसेस वेयर सोइल रॉक्स सैंड्स एंड अदर सेडिमेंट्स लाइक ह्यूमस कंटेंट, ह्यूमस होगा जो एनिमल्स है ना, वो मरने के बाद जो भी वेस्ट आता है ना, ये तो पेड़ तो नीचे गिर गया उसका तो वेस्ट है, जो भी वेस्ट है वो सेडिमेंट्स को एक जगह से लेकर दूसरे जगह पर एक्सिस्टिंग लैंडस्केप, दिस इज अ प्लेन एरिया, तो दैट इज अ लैंडस्केप हियर, इसमें डाल देगा, इसमें ऐड कर देगा, दैट प्रोसेस वी विल से इट अस डिपोजिशन। तो डिपोजिशन के लिए कुछ क्राइटेरिया है, कुछ चीज होनी चाहिए, सो व्हाट आर दे, सो इट इंक्लूड डिक्रीज इन चैनल ग्रेडियंट, तो मेनली दिस रिलेटिंग टू ग्राउंड वाटर है, सॉरी रनिंग वाटर है, अभी ये तो स्लोप है, तो यहाँ से ये तो जल्दी नीचे आ गया, पहले वर्टिकल स्लोप था, फिर मैच्योर स्टेज में स्लैंडिंग हो गया, एंड फाइनल स्टेज में क्या हो गया, दिस हैज बीन ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल हो गया, तो स्लोप ग्रेडियंट, चैनल ग्रेडियंट कम हो गया, तो क्या होगा, यहाँ वेलोसिटी कम हो गया है, यहाँ वेलोसिटी बहुत ज्यादा है, थोड़ा कम हो गया है, एंड ऑलमोस्ट इधर फ्लैट, वेलोसिटी बहुत कम हो गया, तो क्या करेगा वो अपना लोड जो लेके आ रहा है इरोशन करके ट्रांसपोर्ट करके वो लोड को लेके आ रहा है, वो और ज्यादा आगे लेने का उसका तो फोर्स पावर नहीं होगा, तो क्या करेगा वो उधर डाल देगा, नहीं होगा हमसे, वो खुद से वो उधर डाल देगा, सो दैट इज हाउ फर्स्ट टाइप ऑफ डिपोजिट, ऐसा डिपोजिट करेगा, नहीं हो तो दूसरा है एंटरिंग ए लार्ज एंड वाइड एरिया, एंटरिंग ए लार्ज एंड वाइड एरिया बोलने से तो ऐसा है एक नारो पाथ आ रहा है, तो यहाँ एक तो बहुत ज्यादा लोड लेके आ रहा है, तो यहाँ आकर क्या होगा एक ब्रॉड एरिया में आ गया, तो क्या होगा यहाँ से पानी आ रहा है थोड़ा सा बहुत ज्यादा फिल करके आ रहा है, तो इसका तो ये पूरा एरिया में रिडिस्ट्रीब्यूट करके जाएगा, तो इसका वेलोसिटी एंड वो पानी का क्वांटिटी बहुत कम हो जाएगा, इसके वजह से क्या होगा यहाँ डिपोजिशन, या तो पूरा जो जो लेके आ रहा है यहाँ डिपोजिट करेगा, जैसे डेल्टा हम लोग बोल दिया ना, वो अपना से एक जगह से आ रहा है नीचे आ रहा है, तो नैरो होगा वो चैनल, लेकिन नीचे आने से वो ब्रॉड हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, लाइक इन द ओल्ड स्टेज में पूरा प्लेन एरिया आ जाएगा, तो डिपोजिशन उधर बहुत ज्यादा हो जाएगा, सो दैट इज अनदर प्रोसेस ऑफ डिपोजिशन। देन ऑब्स्ट्रक्शन इन द चैनल, लाइक इफ यू चेक, इफ यू लुक एट डैम, पानी ऐसे लेके नीचे जा रहा है, तो यहाँ एक डैम बन गया है, तो डैम इधर बीच में बन गया, तो इधर पूरा पानी नहीं होगा, थोड़ा सा पानी होगा, लेकिन ये जो लेके आ रहा है वो मिट्टी, मोस्टली इट इज बीन डिपोजिटेड डैम के इस साइड में, बहुत ज्यादा अभी नीचे जाने से यू कैन हैव लॉट ऑफ सैंड, वो डैम का एक साइड में जहां में बहुत ज्यादा पानी है वो स्टोर करके रखा है, उसके नीचे इफ यू लुक यू कैन सी मिलियंस ऑफ टन्स ऑफ सैंड डिपॉजिट उसके नीचे होगा, बिकॉज देयर इज सम ऑब्स्ट्रक्शन इन द चैनल, वो पानी का रास्ता है उसके बीच में ऑब्स्ट्रक्शन आ गया है, तो उधर वो इट विल स्टार्ट डिपॉजिटिंग। देन डिक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ डिस्चार्ज, लाइक अभी ये सब बोल दिया ना, वाइडर होने से क्या होगा वॉल्यूम डिस्चार्ज, वो लेके आने है ना वो पानी कम हो जाएगा, जैसे इन रेनी सीजन बहुत ज्यादा
पानी होगा तो बहुत ज्यादा इरोड करके बहुत ज्यादा ट्रांसपोर्ट करके आ जाएगा। ऑन द अदर साइड अभी ड्राई सीजन है तो क्या होगा, पानी बहुत कम होगा, एट द सेम टाइम उसका लोड भी कम होगा, वो क्या करेगा तो उसका वेलोसिटी कम होकर वो कहीं पे डिपॉजिट करके जाएगा। एंड नेक्स्ट वन इज डिक्रीज इन वेलोसिटी, जो एबो बोल दिया ना चैनल ग्रेडियंट, ज्यादा है तो वेलोसिटी ज्यादा है, डायगोनल है तो थोड़ा कम हो गया, एंड ऑलमोस्ट फ्लास्ट फ्लैट होने से वेलोसिटी बहुत कम हो जाएगा। तो बहुत कम वेलोसिटी होने से उधर डिपॉजिट करेगा, जैसे मैक्सिमम डिपॉजिट एट दी ओल्ड स्टेज नहीं है तो वो प्लेन रीजन में मैक्सिमम डिपोजिशन इसलिए तो आ रहा है, उसका वेलोसिटी भी कम हो रहा है, जो रिवर आ रहा है नहीं है तो वो सी वेव आ रहा है, जो भी हो वो डिपॉजिट वेलोसिटी, जब वेलोसिटी कम होगा, अभी सी वेव बोलने से बीच में आने से वो उधर उसका वेलोसिटी बहुत कम हो जाएगा तो उधर डिपॉजिट करेगा। देन इंक्रीज इन लोड कैरी, जैसे अभी 10 लीटर, अभी सोचो 10 लीटर पानी लेके आ रहा है 1 kg सैंड, तो क्या हो गया ये 10 लीटर सेम पानी इफ इट टेक 10 kg ऑफ मिट्टी लेके आने से ये मैक्सिमम डिपॉजिट इसमें हो जाएगा, इसका लोड ज्यादा हो गया है तो पानी ऑटोमेटिकली इसका वेलोसिटी कम हो जाएगा, क्योंकि इसको तो कैरी करना है। अभी एक कार के बारे में सोचो, नहीं तो एक बाइक के बारे में सोचो, अभी एक बाइक में दो आदमी चल रहे हैं तो इसका स्पीड से ज्यादा अच्छा से जाएगा, लेकिन उसके साथ बाद अभी वो बाइक में 3 आदमी आ गया तो थोड़ा स्पीड कम होगा, फिर 4 आदमी आ गया फिर थोड़ा इसका पावर कम होगा, ऐसे पावर कम होके ये तो पूरा डिपॉजिट उधर ही करेगा, जैसे रिवर भी ऐसा सेम डिपॉजिट करेगा। देन इवापोरेशन ऑफ वाटर, दिस यूजुअली हैपेंस इन ग्राउंड वाटर एरिया में है, जहां पे वो क्या करेगा मैक्सिमम वाटर को इवापोरेट करके लेके जाएगा। तो आप देखा होगा कास्ट रीजन में कुछ तो ऐसा है, वो नीचे जाएगा पानी, तो बाकी तो क्या होगा वो तो इवापोरेट होके ऊपर जाएगा, तो पानी का अमाउंट कम हो जाएगा, वाटर का अमाउंट कम मीन्स डिपोजिशन ज्यादा हो जाएगा, ले जाने के लिए ज्यादा पानी नहीं है तो जो भी चीज उसके पास है वो उधर ही डाल के जाएगा। देन ड्यू टू डिक्रीज इन द सॉल्यूशन कैपेसिटी, अभी हम बोल दिया है लाइमस्टोन एरिया है तो लाइमस्टोन पानी आ रहा है, लाइमस्टोन को डिसोल्व करके लेके जा रहा है, लेकिन कुछ टाइम ऐसा होगा सॉल्यूशन मैक्सिमम हो जाएगा तो उसके बाद पानी को किसी चीज को सोल्यूबल करना डिसोल्व करना मुश्किल हो जाएगा, उसी टाइम में क्या करेगा वो ऑटोमेटिकली जिसका अपना से जो सोल्यूबल है उसको तो कहीं और पर जाकर डिपॉजिट कर देगा। एंड फाइनली ये तो सी वेव्स के बारे में बोल रहे हैं, इट्स अप्रोचिंग सी एंड बीच एरिया में, अप्रोचिंग सी बीच एरिया में आने से क्या होगा डिक्रीज इन वेलोसिटी, वो वेलोसिटी कम हो जाएगा पानी का एंड इट विल स्टार्ट डिपॉजिटिंग। सो दीज आर द मेजर जियोमॉर्फोलॉजिकल प्रोसेस, एक्सोजेनिक प्रोसेस व्हिच इज डन ड्यूरिंग इरोशनल एक्टिविटी, ट्रांसपोर्टेशन एक्टिविटी एंड डिपोजिशनल एक्टिविटी। ओके, इसमें कुछ डाउट है? नो सर। ओके, इसमें थोड़ा करेक्शन करना है, वो हम करेक्शन करके सेंड करेगा। ओके सर। ओके, थैंक यू सर, गुड नाइट सर, गुड नाइट।